हेलो फ्रेंड्स, माइसेल्फ मितेश चुडासमा। टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस टॉपिक ऑन प्रॉपर्टीज ऑफ वायरस, वायरोड एंड वेक्टर्स रिस्पॉन्सिबल फॉर ट्रांसमिशन ऑफ वायरस। नाउ व्हाट इज वायरस? वायरस इज अ इंट्रासेलुलर ऑब्लिगेट पैरासाइट व्हिच डज नॉट कंटेन देयर ओन मशीनरी फॉर द रेप्लिकेशन, सो इट रिक्वायर्स होस्ट मशीनरी फॉर देयर सर्वाइवल। मैथ्यूज इन 1981 कंसिडर्ड एज वायरस एज अ सेट of one or more template molecules normally encased in a protective coat or coats of protein or lipoprotein, which is able to organize its own replication only within suitable host cells where its production. So virus it having a coat protein and DNA molecules. This photograph shows a bacteriophage which having 225 nanometer size and E. coli, which is very big in size, having a 3000 into 1000 nanometer size. Now, morphology of viruses. Morphology means various size and shape of the viruses. A plant virus as usual describes as elongated, then rhabdovirus that is bacillus like, then spherical viruses. Now elongated means rigid or flexed thread viruses. Tobacco mosaic virus is examples of rigid viruses having a size from 15 to 300 nanometer. Then barley mosaic virus having a size from 20 into 10 nanometer. Then flexed thread potato virus having 10 to 13 wide and up to 480 nanometer length. Then Citrus striata virus having a size from 10 to 14 into 2000 nanometer. And rhabdovirus is having a bacillus like structure. These are the short bacillus rod like structure and approximately 3 to 5 times long as they are wide. Potato yellow dwarf virus is having a 75 to 380 nanometer size and wheat straight mosaic virus having a 65 into 270 nanometer and lettuce necrotic yellow virus having a 52 to 300 nanometer. Then spherical viruses. All sphericals are actually polyhedral ranging diameter of about 17 nanometer to 60 nanometer. For example, tobacco necrosis satellite virus having a 17 nanometer in diameter and wound tumor virus is having 16 nanometer in diameter. Now properties of viruses. Properties including biological properties, then chemical properties and physical properties. Now in biological properties, each virus is having a own protein which function is to protect DNA from host enzymes, heat, ultraviolet light, then chemical proteins has no infectivity to the viruses. Now infectiousness of the viruses, कि वायरस कितना उसके पास कितने वायरस को इन्फेक्शन करने की कितनी उसमें पावर है, उसमें उसको बोलते हैं इन्फेक्शनस ऑफ वायरसेस। वायरसेस आर इन्फेक्शनस एंड हाईली कंटाजियस इम्पैक्ट इट डिपेंड्स ऑन वायरस सिंथेसिस आफ्टर द एंट्री ऑफ द पैथोजन थ्रू नेचुरल ओपनिंग और वुंड्स और पोलन ग्रेन्स वायरस कम्स इन कॉन्टेक्ट विथ इनोकुलेशन। तो वायरस है वो उसके पास वो वुंड्स के द्वारा, पोलन द्वारा व फिर वो वेक्टर के द्वारा ट्रांसमिशन होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल वो वेक्टर के द्वारा इनोकुलेशन होता है और वेक्टर थ्रू वो कोई भी होस्ट में एंटर होता है। देन दिस इज डन बाय होस्ट सिंस वायरस डू नॉट प्रोड्यूस एंजाइम। वायरस डज नॉट हैविंग कैपेसिटी टू प्रोड्यूस एंजाइम, दे डिपेंड ऑन होस्ट। The major difference between host-parasite relationship in viral diseases and those of the other pathogen. This is the major difference between host-parasite relationship and other pathogen. The naked RNA induces host cell to form RNA enzyme
polymerase. This enzyme is presence of viral RNA and nucleotide produce additional RNA. The new viral RNA induces host cell to produce specific protein molecules required for its coat. Then now physical properties of viruses. It includes dilution endpoint, then thermal endpoint, then longevity in vitro. Dilution endpoint means the how much quantity of juice of virus particles required for the infection of their part. For example, tobacco mosaic virus is reported to remain infection even in dilution of 1 gem 10 lakhs. Then in thermal endpoint, effect of temperature in which virus particles can be inactivated by thermotherapy. For example, tomato mosaic virus is destroyed by treating virus contains juice at 85 to 90 degree centigrade for 10 minutes. तो वायरस है, वायरस पार्टिकल है, उसको 85 to 90 degree आउट सेल्सियस टेम्परेचर है, वो उसको इनएक्टिवेट कर देता है. Now, longevity in vitro. Retention of infectivity in storage storability of juice. If the juice from mosaics infected tobacco plant is kept, the virus can remain viable for a few hours to several months. Longevity in vitro means के virus है, virus के particles है, उसको वो कितने time तक वो infectious रहता है और कितने time तक वो survive हो सकता है. तो tobacco mosaic virus is dried leaves or in juice dried or filter paper remains infectious for many years. तो अगर टोबेको मोज़ेक वायरस है, उसका इन्फेक्शन लीव्स में हो गया, तो वो लीव्स में वो मैनी ईयर्स तक वो सर्वाइव हो सकते हैं. नाउ केमिकल प्रॉपर्टीज. केमिकल प्रॉपर्टीज इंक्लूडिंग होस्ट स्ट्रेंथ, देन म्यूचुअबिलिटी एंड स्ट्रेंथ, देन सेरोलॉजिकल रिएक्शन. इन होस्ट स्ट्रेंथ इंक्लूडिंग वायरसेस आर वेरी स्पेसिफिक टू देयर होस्ट. इफ द वायरस इन्फेक्शन इज फॉर एग्जाम्पल टोबेको मोजेक वायरस सिम्टम्स ऑन टोबेको, बट इनेसन मोजेक वायरस अफेक्ट कुकुम्बर मोजेक कुकुम्बर सिस्टमेटिकली वायरस टोबेको मोजेक वायरस डज नॉट. तो टोबेको मोजेक वायरस है, वो टोबेको में इन्फेक्शन लगाने के लिए वो इन्फेक्शन लगा सकता है. वायरस इनेसन मोजेक वायरस है, वो कुकुम्बर में ही इन्फेक्शन लगा सकता है. तो टोबेको मोज़ेक वायरस अगर कुकुम्बर पर अटैक करे तो उसमें वो सर्वाइव नहीं हो सकता. तो टोबेको मोज़ेक वायरस का एक स्पेसिफिक ये होस्ट हो गया कि टोबेको में ही वो इन्फेक्शन लगा सकता है. देन म्यूचुअबिलिटी एंड स्ट्रेंथ. द प्रेजेंस ऑफ जीनेटिक मटेरियल इन द फॉर्म ऑफ आरएनए इन प्लांट वायरसेस एंश्योर द न्यू स्ट्रेंथ ऑफ द वायरसेस मे डेवलप प्रोबेबली बाय म्यूटेशन ऑफ आरएनए. इन टोबेको मोज़ेक वायरस अलोन देयर आर मोर देन 50 स्ट्रेंस. तो वायरस में डे बाय डे म्यूटेशन के कारण उसके अलग अलग स्ट्रेन डेवलप्स होते हैं. फॉर एग्जांपल टोबेको मोज़ेक वायरस के अभी मोर देन 50 के आसपास स्ट्रेंस देखने को मिलते हैं. नाउ सेरोलॉजिकल रिएक्शंस. इफ द वायरस कंटेनिंग जूस इज इंजेक्टेड इन टू द एनी ऑर्गेनिज्म, इट प्रोड्यूस एंटीबॉडी अगेंस्ट द वायरस. मीन्स कि कोई भी जो वायरस पार्टिकल्स है, अगर उसको रैबिट या कोई ऑर्गेनिज्म के बॉडी के अंदर उसको एंटर कर दिया जाए, तो वो रैबिट है उसके बॉडी के अंदर एंटीबॉडीज डेवलप होने लगा. मीन्स कि इसको जो भी एंटीबॉडी है वो डेवलप होने, जो वायरस एंटर हुआ है उसके अगेंस्ट वो एंटीबॉडी डेवलप होता है. मीन्स कि ये हुआ सेरोलॉजिकल रिएक्शंस. नाउ ट्रांसमिशन ऑफ प्लांट वायरसेस. ट्रांसमिशन तो प्लांट वायरसेस है, वो कैसे एक जगह से दूसरी जगह तक ट्रांसमिशन होता है. तो प्लांट वायरसेस आर नॉट डिसेमिनेटेड बाय विंड और वाटर. वायरसेस आर ट्रांसमिटेड फ्रॉम प्लांट टू प्लांट इन ए नंबर ऑफ वेज सच एज वेजिटेटिव प्रोपेगेशन थ्रू सेप एंड बाय सीड पोलन इंसेक्ट माइट्स निमेटोड्स डोडर एंड फंजाई. तो इस तरह से वो ट्रांसमिशन होता है.
तो फर्स्ट वन इज ट्रांसमिशन बाय वेजिटेटिव प्रोपेगेशन. प्लांट्स आर प्रोपेगेटेड वेजिटेटिव बाय बडिंग, ग्राफ्टिंग और कटिंग. तो ड्यूरिंग द बडिंग और ग्राफ्टिंग वी डोंट नो अबाउट दिस ड्यूरिंग दिस ऑपरेशन, बट इनडायरेक्टली ड्यूरिंग दिस कल्चरल दिस ऑपरेशन लाइक प्रोपेगेशन, वायरस पार्टिकल्स आर अटैच्ड टू दी आवर एग्रीकल्चरल टूल्स. फॉर एग्जाम्पल इफ वी कंडक्ट द एक्सपेरिमेंट फॉर द बडिंग, ड्यूरिंग द बडिंग ऑपरेशन इट्स स्टिक टू द नाइफ, एंड इफ दिस नाइफ इज यूज अगेन इन द हेल्दी प्लांट्स दे ट्रांसमिट फ्रॉम द वन इन्फेक्टेड प्लांट टू द हेल्दी प्लांट्स. ड्यूरिंग दिस प्रोपेगेशन इट ट्रांसमिट फ्रॉम वन प्लांट टू अनदर प्लांट. तो वेजिटेटिव प्रोपेगेशन के द्वारा भी वायरस है वो ट्रांसमिशन होता है. देन मैकेनिकल ट्रांसमिशन. सच ट्रांसमिशन में टेक प्लेस बिटवीन क्लोजली प्लेस्ड प्लांट्स आफ्टर ए स्ट्रॉन्ग विंड बाई कॉन्टेक्ट. तो ड्यूरिंग द विंड अगर कोई साइक्लोन आ जाए और तो उसमें प्लांट एक प्लांट का दूसरे प्लांट में कॉन्टेक्ट होने से या फिर हैवी विंड के कारण विंड फ्लो के कारण भी अगर कोई एक प्लांट का दूसरे प्लांट से कॉन्टेक्ट हो जाए तो ड्यूरिंग वो विंड के कारण वो एक प्लांट से दूसरे प्लांट में ट्रांसमिट हो होता है. नाउ नेचुरल मोड ऑफ ट्रांसमिशन. दिस इंक्लूड एयरबोर्न ट्रांसमिशन थ्रू इंसेक्ट माइट्स एंड सोइलबोर्न ट्रांसमिशन थ्रू निमेटोड्स एंड फंगस. नाउ सीड ट्रांसमिशन. अबाउट 100 वायरसेस हैव बीन रिपोर्टेड टू बी ट्रांसमिटेड बाई सीड्स. देन स्मॉल पोर्सन ऑफ द सीड डिराइव्ड फ्रॉम वायरस इन्फेक्टेड. द प्लांट ट्रांसमिट द वायरसेस frequencies varies with the host virus combination. A tobacco ring spot virus in soybean may be transmitted by almost 100% of the seed of the infected virus. Now pollen transmission. So virus particles is also transmitted by the pollen. For example, tobacco and tomato black ring virus is transmitted by the pollen. Then dodder transmission. तो जो भी फेनरोगेमिक प्लांट्स है वो भी उसके द्वारा भी वायरस का ट्रांसमिशन होता है. सेवरल प्लांट वायरसेस कैन बी ट्रांसमिटेड फ्रॉम वन प्लांट टू अनदर प्लांट थ्रू द ब्रिज फॉर्म्ड बिटवीन टू प्लांट्स बाय ट्विनिंग ऑफ द स्टेम ऑफ पैरासिटिक प्लांट. नाउ नेचुरल मोड ऑफ ट्रांसमिशन ऑफ वायरसेस. फर्स्ट वन इज एयरबोर्न थ्रू इंसेक्ट. तो इंसेक्ट के द्वारा वो कैसे ट्रांसमिशन होता है. तो मेंबर्स ऑफ होमोप्टेरा इंक्लूडिंग एफिड्स, जेसिड, लीफ होपर, वाइट फ्लाइज, मिलीबग्स, स्केल इंसेक्ट. तो ये जो इंसेक्ट है वो होमोप्टेरा ऑर्डर के है कि जो वो इंसेक्ट वो वायरस पार्टिकल्स को वायरस को ट्रांसमिशन करने के रिस्पॉन्सिबल है. तो थाइसोनेटेरा ऑर्डर में थ्रिप्स है. देन कोलियोप्टेरा ऑर्डर्स में बीटल्स है. नाउ सर्कुलेटिव वायरसेस. तो वायरस है अकॉर्डिंग टू देयर ट्रांसमिशन वो कैटेगराइज में इस तरह आप डिवाइड कर सकते हैं. फर्स्ट इज नॉन परसिस्टेंट वायरस, देन परसिस्टेंट वायरस, देन लेटेंट वायरस एंड सर्कुलेटिव वायरसेस. नाउ सर्कुलेटिव वायरसेस. आप तो जो भी वायरस है वो इंसेक्ट बॉडी में इनोकुलेशन होने के कारण वो वायरस पार्टिकल से वो इंसेक्ट बॉडी में सर्कुलेट होते हैं, उसको बोलते हैं सर्कुलेटिव वायरसेस. देन परसिस्टेंट वायरसेस. अगर वायरस पार्टिकल है वो इंसेक्ट बॉडी में इनोकुलेशन एंटर होने के बाद अगर वो थोड़े टाइम या फिर 1 to 2 hours या फिर 1-2 days उनके बॉडी में रहता है तो उसको बोलते हैं परसिस्टेंट वायरसेस. दिस फोटोग्राफ शोज द एफिड विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द ट्रांसमिशन ऑफ द वायरसेस. एफिड इट ट्रांसमिट द वायरस ऑफ पोटी वायरसेस, देन कुकुमो वायरस, देन ल्यूटियो वायरस. जो भी ये वायरस के ग्रुप है वो वायरस है वो एफिड द्वारा ट्रांसमिशन होता है. देन एफिड के द्वारा
पोटेटो लीफ रोल है, पी एंडरसन मोज़ेक वायरस है, लेट्यूस नेक्रोटिक वायरस, देन रेड क्लोवर मोज़ेक वायरस है। तो ये वायरस है वो एफिड के द्वारा ट्रांसमिशन होता है। नेक्स्ट वन इज वाइट फ्लाई। तो वाइट फ्लाई है वो जनरली बेगोमो वायरस है, बेगोमो वायरस को ट्रांसमिशन करने के लिए ये रिस्पॉन्सिबल है। उसका साइंटिफिक नेम है बेम्बिसिया टेबेसी। तो बेगोमो वायरस में आए टोबेको लीप कल वायरस है, देन येलो वेन ओकरा, देन पम्पकिन येलो मोज़ेक वायरस, देन मुंगबिन येलो मोज़ेक वायरस, देन कसावो मोज़ेक वायरस, स्वीट पोटेटो वायरस। ये वायरस है वो वाइट फ्लाइट के द्वारा ट्रांसमिशन होता है। नाउ होपर्स। सो लीप होपर्स आर ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल फॉर द ट्रांसमिशन ऑफ वायरस। तो लीप होपर है वो रेबडोविडी एंड रिवोविडी के जो भी फैमिली है उसके फैमिली के वायरस है, वो ट्रांसमिशन लीप होपर के द्वारा होता है। तो लीप होपर वायरस में लीप होपर है वो राइस ड्वार्फ वायरसेस, देन मेज मोज़ेक वायरस, देन राइस टुंग्रो वायरसेस, देन बीट कर्ली टॉप वायरसेस, देन पोटेटो येलो ड्वार्फ वायरसेस। ये वायरसेस है वो लीप होपर के द्वारा ट्रांसमिशन होता है। नाउ थ्रिप्स। थ्रिप्स है वो जनरली टॉस्पो वायरस जीनस है, उस वो जो वायरस में वो वायरस को ट्रांसमिशन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो थ्रिप्स के द्वारा टॉस्पो वायरस मीन्स कि टोमेटो स्पॉटेड विल्ट वायरस है उसको ट्रांसमिशन करता है। नाउ निमेटोड्स। निमेटोड्स के द्वारा टोबेको रेटल वायरस है वो ट्रांसमिशन होता है। नाउ प्लाज्मोडीफोराइट्स। तो कुछ अगर ये इंसेक्ट है, इंसेक्ट के अलावा ये फंजाई है वो भी वायरस को ट्रांसमिशन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो वो फंजाई में जनरली पॉलीमिक्जा है, देन पॉलीमिक्जा के अलावा ओल्पिडियम है वो भी रिस्पॉन्सिबल है वायरस को, उसमें आएगा पोमो वायरसेस है और बार्ली मोज़ेक वायरस है। तो उसके लिए उसको ट्रांसमिशन करने के लिए जो भी ये इस ग्रुप में फंजाई आएगी, ओल्पिडियम और पॉलीमिक्जा है, स्पोंगोस्पोरा है, वो उसको ट्रांसमिशन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ओल्पिडियम ब्रासिके वो टोबेको नेक्रोसिस वायरस, देन लेट्यूस वे बिग वेन मोज़ेक वायरस है, देन पॉलीमिक्जा है वो वीट मोज़ेक वायरस, देन स्पोंगोस्पोरा है वो पोटेटो टोपमोप वायरस, देन सिंकाइट्रियम एंडोबायोटिंग वे वो पीयूएक्स वायरस है उसको ट्रांसमिशन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। नाउ माइट्स। तो माइट्स है रिमो वायरस एंड ट्रिटिमो वायरस है, वो जो भी जनेरा के ग्रुप में जो वायरस आएगा उसको ट्रांसमिशन करने के लिए माइट्स रिस्पॉन्सिबल है। तो माइट्स के द्वारा वीट स्ट्रिक मोज़ेक वायरस है वो जनरली ट्रांसमिशन होता है। नाउ वायरस। तो वायरस क्या है? तो वायरस इज नथिंग बट इट इज़ अ सर्कुलर स्ट्रेन ऑफ आरएनए। इन जनरल वी कैन से इट इज इन्फेक्टिव फॉर्म ऑफ आरएनए। दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ द वायरोइड्स। फर्स्ट वन इज स्पोटेटो स्पिंडल ट्यूमर वायरोइड्स, देन होप स्टंट वायरोइड्स, देन कोकोनट कडंकडम, देन एप्पल स्केर स्किन। दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ द वायरल डिजीज। थैंक यू।